शुक्रवार की देर शाम हुई झमाझम बारिश से मौसम सुहाना हो गया। इस बीच डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय पूसा समस्तीपुर के ग्रामीण कृषि सेवा केंद्र ने 1 से 5 अगस्त 2026 तक के लिए कृषि मौसम बुलेटिन जारी किया है। मौसम विभाग के सहयोग से जारी पूर्वानुमान के अनुसार उत्तर बिहार के अधिकांश हिस्सों में अगले कुछ दिनों तक अच्छी बारिश की संभावना नहीं है। हालांकि 2 से 4 अगस्त के बीच कुछ स्थानों पर मेघ गर्जन, वज्रपात और तेज हवा चलने के साथ ही हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। बुलेटिन के अनुसार वैशाली, मधुबनी, गोपालगंज, दरभंगा, सिवान तथा पूर्वी एवं पश्चिमी चंपारण के कुछ इलाकों में मध्यम से भारी वर्षा होने का भी अनुमान है। अन्य जिलों में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार पूर्वानुमान अवधि में अधिकतम तापमान 31 से 35 डिग्री सेल्सियस तक तथा न्यूनतम तापमान 25 से 27 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना है। सुबह के समय सापेक्ष आर्द्रता लगभग 80% और दोपहर में 40 से 45% तक रहने का अनुमान है। इस दौरान पूर्वी और दक्षिण पूर्वी दिशा से 10 से 15 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा चल सकती है। पिछले 3 दिनों के मौसम का आकलन करते हुए विश्वविद्यालय ने बताया कि अधिकतम औसत तापमान 34.4 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 25.7 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। इस अवधि में 11.6 मिलीमीटर वर्षा रिकॉर्ड की गई है। कृषि वैज्ञानिकों ने किसानों को मौसम के अनुसार फसल प्रबंधन की सलाह भी दी है। मक्का की 30 से 35 दिन पुरानी फसल में निकाई गुड़ाई के बाद मिट्टी चढ़ाने और ड्रॉप ड्रेसिंग के रूप में यूरिया देने की सलाह दी गई है। धान के खेतों में कम वर्षा की स्थिति में खरपतवार नियंत्रण पर विशेष ध्यान देने को कहा गया है। इसके अलावा परवल की बुआई, मिर्च की नर्सरी तथा मध्यकालीन फूल गोभी की खेती के लिए भी यह समय उपयुक्त बताया गया है। किसानों को उन्नत किस्मों का चयन करने, बीज उपचार करने तथा अनुशंसित मात्रा में जैविक और रासायनिक उर्वरकों के उपयोग की सलाह दी गई है। कृषि विश्वविद्यालय ने किसानों से अपील किया है कि वे मौसम पूर्वानुमान को ध्यान में रखते हुए कृषि कार्यों की योजना बनाएं तथा वज्रपात एवं खराब मौसम के दौरान खेतों में जाने से बचें। A to Z न्यूज़ लाइव के लिए दीपक कुमार तिवारी की रिपोर्ट।